अरे बच्चे, ये पतंग को मैं अपनी गोलियों से उड़ा दूं? उड़ा देता हूँ, ठीक है। ये देखो गाइस, ये रही मेरी पहली पिस्तौल। पहले इससे मारता हूँ, देखते इसका पतंग फटता है कि नहीं। 1 2 और यहाँ पे ये देखो, कुछ नहीं हुआ। चलो इसे फेंको, साइड में फेंको। अब मेरी बड़ी वाली पिस्तौल की बारी है। इससे तो जरूर इसका पतंग फट ही जाएगा। 1 2 कोई बात नहीं, इसे भी साइड करो। छोटी बंदूक और बड़ा धमाका, अब आएगा असली मजा। 1 2 ये देखो भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये देखो, सब्सक्राइब करो भाई। छोटे धमाके ने कर दिया बड़ा धमाका।